मैंने कुछ दिन पहले ही ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट में इसी चीज़ के लिए। दोस्तों, मैंने फ्लिपकार्ट से एक 4-12 वोल्टेज माइक्रो सबमर्सिबल वाटरप्रूफ मोटर अप्लाई किया और अप्लाई के बाद कल ये आया, मेरे घर में पहुंच दिया। देखिए, मैंने ओपन करूंगा इसे। देखिए, मेरे नाम पर आया। लाइव देखिए। यही है, देखिए, ये सबमर्सिबल मोटर वाटर पंप। ये पर मिनट में 5 से 10 लीटर पानी निकलता है। देखिए, यही है, यही। हाँ दोस्तों, देखिए, 5 से 10 लीटर पर मिनट पानी निकलता है। छोटा मोटर है यही वाटर पंप।